जितना हिसाब किताब आप सब देख रहे हो पूरा आज है सैलरी दिवस। तो कुल मिला के सैलरी सबको मिल रहा है और सब भैया सैलरी अपनी अपनी ले रहे हैं। हम सोचे हम भी लाइन लगा लें। माई कंपनी नेम रेनबो अग्रीटेक। ऐ फार्मिंग द 200 एकर ಯಾವುದ ಸಂಬದ 200 ಏಕರ್ तो भैया अभी हम दिखाते हैं पोंगल अपना रेडी हो गया। और ये सांभर और चटनी भैया ये देखो अपनी गाड़ी गाड़ी से हम चल रहे हैं देख रहे हो। और ये देखो भैया कहानी ये है कि हम फाइनली नेवासा पहुंच गए और ये अभी बूढ़ा बूढ़ा भाई के साथ हम भूभी भाई क्योंकि भूभी भाई के होस्ट हैं तो वहाँ पे चल रहे हैं और डायरेक्ट होस्ट के पास पहुँचते हैं फिर आपसे वार्तालाप करते हैं क्योंकि कैमरा बंद होने वाला है। और ये रहा पूरा नेवासा टाउन का। पिछला व्लॉग अगर आपने देखा होगा हम भैया जो ट्रेन की जर्नी किए थे अपने भूवी भाई दोस्त के साथ हम लोग ओंगाटा रोंगाई से भैया ट्रेन की जर्नी लिए केन्या में पहली बार अफ्रीका की और आए डायरेक्ट कहाँ सुसवा। भूवी भाई जो अपने तमिल ट्रेकर भाई हैं आपको देख ही लिया होगा अपने उनको तो हम साथ में आए हैं यहाँ पे उनके रेफरेंस में हम आए हुए थे यहाँ पे और उन्हीं के फ्रेंड हैं जो कि तमिल से बिलोंग करते हैं जिनका ये फार्म है पूरा जो ऑनर हैं तो उन्होंने इनवाइट किया हमको यहाँ पे कैंपिंग करने के लिए और फाइनली हम यहाँ पे अपना टेंट लगाने वाले हैं भाई। और अभी उनसे मिलाता हूँ। फार्म का नाम है भाई मैं आपको बता दूँ एग्रो फार्म करके अभी वो जो ऑनर हैं उनसे मिलाता हूँ सारी डिटेल्स वो आपको खुद ही बता देंगे भैया। हाई माई नेम इज़ अरुल आई एम डूइंग फार्मिंग लास्ट 9 ईयर्स इन Kenya. This place is Nairobi. Naivasha. My company name Rainbow Agritech. I have farming the 200 acre. The 200 acre. I have only one pivot, only one bower. One bower, only the 300 meter only the bower. The cover all area cover one bower. Bowl, water, for water. Yeah, for water. Yeah. Yeah. And what are the vegetables? Yeah, vegetable the broccoli beans I export and another cabbage and chili the local market. I have some Kenya vegetable, spinach and sukuma. Oh. Yeah, that's the local market. And where do you export this all this? Only the export the broccoli and the beans only. To other countries. Yeah, the Europe country. For local quantity. Yeah, local. Kenya. Yeah. On my workers 150 people the workers. You saw him the yeah, people. Yeah, Yeah. And your native place, where is? I'm in Tamil Nadu. Tamil Nadu from That's the. Tamil. Yeah, Tamil, Tamil. In Kenya. Yeah. நம்ம பண்ற பிசினஸ் பொறுத்திருக்கேன் ஆக்சுவலாக ஃபார்மிங் நான் பண்ற இடத்துக்கு இந்த ஏரியாக்கு தகுந்த மாதிரி நீங்கள் பண்ணணும்னா ஒரு 70 to 80 lakh தேவைப்படும். இங்கே இது மாதிரி 170 ஏக்கர் பண்ணணும்னா 170 ஏக்கர் பண்ணணும்னா ஒரு 70 to 80 lakh தேவைப்படும். ஓகே அப்படி இருந்தால் நம்ம பிசினஸ் ஸ்டார்ட் பண்ணலாம். ஓகே பட் நாங்கள் வந்துட்டு டைரெக்டாக எக்ஸ்போர்ட் பண்ணலாம். யூரோப் கண்ட்ரி எக்ஸ்போர்ட் ஆகுது எங்களுடைய வெஜிடபிள் பட் நாங்கள் டைரெக்டாக பண்ணுறதில்ல. எங்கள் நாங்கள் வந்து ஒரு கம்பெனி கூட டைப் வச்சுருக்கோம் அவங்க கூட அக்ரிமெண்ட் போட்டு நாங்கள் என்ன ப்ரொடக்ஷன் பண்ணுற மாதிரி வெஜிடபிள்ஸை அதை அவங்களுக்கு ரெகுலராக வந்து அவங்க எடுத்துகிட்டு போயிடுவோம் அவங்க எடுத்து அவங்க எக்ஸ்போர்ட் பண்ணிட்டுருக்காங்க கொஞ்சம் வந்து லோக்கல் வெஜிடபிள் பண்ணிட்டுருக்கோம். ஓகே அப்போ இப்போ வந்துட்டு பார்த்தீங்கன்னா நம்ம ஒரு நம்ம ஊரில் ஒரு கார்பரேட் கம்பெனிலாம் எப்படி இருக்குமோ அந்த மாதிரி நம்ம எல்லா இதுவும் கொடுக்கணும் எல்லா ஃபெசிலிட்டியும் கொடுக்கணும். ஓகே நம்ம கவர்மெண்ட் ஜாப்பில் எல்லா ஃபெசிலிட்டி கொடுக்குறோமோ அந்த மாதிரி கொடுக்கணும் பட் நாங்கள் ஒரு பேசிக்காக வந்து நம்ம ஊருக்கு ஒரு 6000 ரூபாய் சம்பளம் கொடுக்குறோம். ஓகே
பட் அந்த அந்த 6000 மட்டும் ஒரு சேலரி கிடையாதுங்க. பட் வந்து ஒரு பீஸ் ஒர்க் மாதிரி செய்வாங்க. அந்த ஒர்க்குக்கு தகுந்த மாதிரி அவங்க சம்பளம் 8000 10000 15000 வரைக்கும் வாங்குவாங்க. ஆமாங்க, நாங்கள் ரெண்டு பேர் மட்டும் மேனேஜ்மெண்ட்டு 130 பேர் ஒர்க் பண்ணுறாங்க, இன்க்ளூடிங் செக்யூரிட்டியோட சேர்த்து. நைட் டைம் 10 செக்யூரிட்டி இருக்காங்க, மீதி வந்து எல்லாத்துக்குமே தனித்தனியாக சூப்பர்வைசர் இருக்காங்க. சூப்பர்வைசர் 12 பேர் இருக்காங்க, செக்யூரிட்டி 10 பேர், 22 பேர். ஒர்க்கர்ஸ் மட்டும் பர் டே வந்து 100 to 120 பேர் வந்துட்டு போயிடுவாங்க. இல்லைங்க, நம்ம ஆக்சுவலாக வந்துட்டு பார்த்தீங்கன்னா இங்கே வந்து மேனேஜ்மெண்ட் நாங்கள் ரெண்டு பேர் தான் பார்த்துட்டு இருக்கோம். ஓகே, இதுக்கு நாங்கள் எங்கள் கம்பெனிக்கு எங்கள் ரெண்டு பேர் அதிகம். ஆக்சுவலாக ஒரு கம்பெனிக்கு ஒரு ஆள் இருந்தால் போதும், நாங்கள் பிரதர்ஸ்ன்றனால ரெண்டு பேர் இருக்கோம் அந்த கம்பெனிக்கு. பட் மற்ற வந்து ஒர்க்கர்ஸை தான் வந்து நம்மகிட்ட 100 to 120 பேர் வேலை செய்கிறாங்க. இந்தியன்ஸ் ஆக்சுவலாக வந்து இந்த ஏரியாவுக்கு வந்துட்டு நம்ம ரெண்டு பேர் போட முடியாது, அந்த கம்பெனி போட மாட்டாங்க. பட் அதுக்கு மேலே வந்து நம்ம போட்டோம்னா நம்ம ப்ராஃபிட் பார்க்க முடியும், லாஸ் ஆகும். ஏன்னா இந்தியன்ஸ் வந்து நமக்கு எக்ஸ்பென்ஸ் அதிகம். பர்மிட்டே கிட்டத்தட்ட 6,000,000 ரூபாய் பே பண்ண வேண்டியது இருக்கும். ஓகே, 2 இயர்ஸ் ஒன்ஸ். ஓகே தோ பையா தேகோ பையா ஹம் சல் தியே சஃபாரி பே அப்னே. ஆர் சஃபாரி கஹாங் கே ஹோ ரஹே ஹம் ஆப்கோ பதா தே. ஹம் பையா தேகோ அப்னே காடி சே சல் ரஹே ஹம். காடி கே ஹம் ஃபோட்டோ ஆப்கோ பாத் திகாயேங்கே. ஆர் அபி ஹம் சேர் கர்னே வாலே ஹே பூரே இஸ் ஃபார்ம் ஹவுஸ் கி. फार्म हाउस यानी पूरे इस फील्ड की भैया, जहाँ पे हम सब्जी उगा रहे हैं और फिर आपको घुमाते अपने सफारी से. तो जैसा हम आपको बता रहे थे कि आज इसी जगह पे हम करने वाले हैं कैंपिंग रात में, और काफ़ी ठंडा लग रहा है. और भाई ये एरिया नेवासा है, तो नेवासा जो फेमस है वो है लेक के लिए, और टूरिस्टिक थोड़ा सा एरिया है भाई. और एक चीज़ और फेमस है नेवासा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ. हॉट स्प्रिंग वाटर यहाँ भाई ज़मीन से निकलता है, वो भी मैं कोशिश करूँगा दिखाने की अगर मैं जा पाया भाई. अगर कोई एंट्री फी वगैरह नहीं होगी तो जाएंगे भाई. अपन बजट ट्रैवलर, गरीब आदमी भाई, समझा करो. और बाकी ये देखो गाड़ी अपनी चल रही है, गाड़ी आपको दिखाता हूँ. डायरेक्ट हम चल रहे हैं फार्मिंग एरिया में. ये देखो भाई अपनी गाड़ी, और ये पूरा एरिया. ये देखो भाई गाड़ी, हम गाड़ी में खड़े हैं, और पूरा एरिया जो आप देख रहे हो भाई. ये देखो अपनी गाड़ी, गाड़ी से हम चल रहे हैं, देख रहे हो. और ये देखो भाई मिट्टी, ओह माय गॉड, इट्स वाटर. நம்ம ஒரு காசுக்கு மாசம் ரெண்ட் மட்டும் 5 லட்சம் ரூபாய் கொடுத்துருக்கோம். மிஷினிங் மட்டும், மிஷின் பிளஸ் வந்து லேண்டுக்காக. ஆமாம், அது போக வந்து பார்த்தீங்கன்னா வந்து நம்ம வந்து எலக்ட்ரிக் பில் வந்து நம்ம தனியாக தான் கட்டணும். ஓகே, அது போக வந்து பார்த்தீங்கன்னா லென்ட்டு ரெண்டு தனியாக கொடுக்கணும். அது போக கெமிக்கல் பெட்டஸ் நம்ம தனித்தனியாக தான் கொடுத்தாகணும். ஓ, இதெல்லாம் மிக்ஸ் பண்ணிடுவீங்க கெமிக்கல் பெட்டஸ் இல்லை? அதெல்லாம் தனித்தனியாக பிடிக்கும், அது அடுத்த வீடியோவில் டாக்ஸில் அடிக்கும், அதை நம்ம கட்டணும். तो भाई हिसाब किताब ये है, देखो कि पूरा ये जो ये देख रहे हो पूरा ऑटोमेटिक भाई मशीन लगी हुई है, और पूरे खेती में देखो ये मशीन घूम रहा है भाई. ये पूरे पानी आपको दिख रहा होगा, देखो भाई पानी की सिंचाई कैसे हो रही है पूरी सब्जी में. पूरा धीरे धीरे घूम रहा है, और धीरे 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 करके पूरे ये कंपाउंड में चल के पूरा देखो वहाँ से वहाँ तक पूरा भाई सिंचाई होगी. देखो एडवांस टेक्नोलॉजी भाई कैसे हो रहा है. कैमरा बचाने की कोशिश करता हूँ भाई, क्योंकि पानी छिट्टा आ रहा है. और ये देखो आप पूरी मशीन आपको दिख रही होगी भाई, ये देखो. तो भैया पूरा ये सब जितना हिसाब किताब आप सब देख रहे हो, पूरा आज है सैलरी दिवस. तो कुल मिला के सैलरी सबको मिल रहा है, और सब भैया सैलरी अपनी अपनी ले रहे हैं. हम सोचे हम भी लाइन लगा लें और हमको भी पैसा मिल जाए. हम ट्राई करेंगे, अभी देखते हैं. बाकी सब लोग यहाँ जुटे हुए हैं, और भूवी भाई ब्लॉग शूट कर रहे हैं. और ये देखो सभी का हिसाब किताब, सबका अपना अपना खाता भाई ले लेके हैं. और वो एरिया भाई अभी हम आपको ले चलेंगे, वहाँ पे भैया मिर्चा की देखो पैकिंग हो रही है. तो अपनी तीखी वाली मिर्चा वहाँ पैकिंग हो रही है, वहाँ हम आपको ले चलेंगे बाद में. Yeah.
main, like, to be honest, I should say, let's suppose if I'm not belonging from that high class family or richer class family. So in that case, the money is the main problem for every of us, right? And everyone is willing to travel. Exactly. So everyone is willing to travel. So my intention was that, like, how can we stop to our dream just because of lack of money? So there are lots of options which we need to find out. That's how I got this idea. Oh, we can do hitchhike. So what is hitchhike? That is, I already told you, like, you can travel like. सुप्रभात, क्या हालचाल है? तो हम सोचे कि आज आपसे बात कर लें। रात में मामला आपने देखा भाई, सीन कुछ ऐसा है कि कल रात में हम आपको बोले थे कि हम कैंपिंग करने वाले हैं, बट कैंपिंग तो हो नहीं पाई। उसका रीज़न ये है भैया, क्योंकि भूवी भाई के जो रेफरेंस से हम होस्टिंग हमें मिली हुई थी, ये जो तमिलियंस लोग भाई थे, तो वो नेवासा में रहते हैं और कल सैटरडे था और आज हो गया भाई संडे, 14 मार्च 2021 हो गया। और तो कल ये लोग बोले भाई कि हम आप लोग दोनों भाइयों को ले कर चलते हैं, पार्टी कराते हैं। तो पार्टी करने हम आए थे भाई, पार्टी नेवासा से हम आए हैं नाकुरु, 70 किलोमीटर पड़ता है भाई, आप सोचो। तो रहते हैं ये लोग नेवासा में ही, हम अभी भी हमारा सामान वगैरह नेवासा में ही था, फिर हम वहाँ से लेके आए नाकुरु यहाँ इनके फ्रेंड के पास। यहाँ पे और फ्रेंड लोग रहते हैं इनके, ये पूरा कंपाउंड अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, यहाँ पे ये लोग रहते हैं। तो इन्हीं के पास पार्टी करने आए थे भाई, रात में जो आपने क्लिप देखी, ये सारे लोग थे, काफ़ी अच्छा कन्वर्सेशन हुआ हमारा। और फिर ये सीन था कि आज अभी संडे है तो फिर से हम यहाँ नाकुरु से भाई वापस जाएंगे नेवासा। नेवासा क्यों जाएंगे, उसका एक रीज़न है, क्योंकि भाई वहाँ पे वाइल्ड लाइफ जो एनिमल्स हैं, चाहे जिराफ हो गया और जेब्राज हो गए, डियर हो गए, एलिफेंट, रोहिनो, हिप्पो, ये सारी चीज़ें हमको शायद वहाँ पे देखने वाली हैं जहाँ पे इनका फार्म है नेवासा, क्योंकि नेवासा लेक है, नाकुरु में भी लेक है, तो लेक के बगल ही इनका पूरा फार्म है, जो मैंने आपको बताया था कि कितने 100 एकड़ का वो ज़मीन है। सेम चीज़ यहाँ पे जहाँ पे मैं अभी हूँ, ये भी ऐसे ही है भाई, 100 एकड़ का ज़मीन है। तो भैया अभी हम दिखाते हैं, पोंगल अपना रेडी हो गया और ये सांभर और चटनी, ये देखो भाई बढ़िया लोकल फर्स्ट क्लास अपना पोंगल, देखो भाई टेस्ट बना हुआ है, ऑलरेडी हमने खा लिया था। और ये थी भाई किचन जहाँ पे पूरा खाना बना था अभी, और हम हैं उस जगह, हम सोचे थोड़ा सा आपको घुमा दें, टहला दें, क्योंकि इस पूरे कंपाउंड में ये 100 एकड़ का भाई ज़मीन है, और जहाँ पे सिर्फ रोज़ वगैरह फुल 40 टाइप्स डिफरेंट टाइप्स के भाई रोजेस के गार्डनिंग वगैरह होती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया जाता है, वो सारी चीज़ें हम सोचे आपको दिखा दें। पैकिंग वगैरह कैसे होती है पूरे इस गुलाबों की, और सारा पूरा यूनिट है इनका, वो सारी यूनिट हम आपको अब दिखाने वाले हैं। ओह, दिस इज रॉ, राइट? यस, वेस्ट वन। ओह, वेस्ट। ओह, सो दे आर गोइंग टू, इट्स अ वेस्ट, राइट? लुक एट इनसाइड। या ओह माय गॉड। तो भाई ये रहा इनसाइड का मामला, ये हम आपको दिखाते हैं अभी पूरा, आप देख रहे हो भाई बहुत ज़्यादा ठंड है भाई यहाँ पे इस वक्त, पूरा एसी कूलर सब चल रहा है। अब ये पूरे स्टोरेज हैं, डिफरेंट गुलाब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे भाई, विलायती हर एक तरह के डिफरेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। ये आप देखो, और सारे नेम भी यहाँ पे मेंशन है, ये देखो भाई, और ये आपको देखने को मिलने वाला है टोटल डिफरेंट वराइटीज़, राइट भाई? ये क्वालिटी आप देख सकते हो, ये सारे गुलाब यहाँ पे आपको देख रहे हो, डिफरेंट भाई, और ये देखो भाई, ये यहाँ पे अलग अलग क्वालिटी के आपको सब डिफरेंट ऑल्सो। ओके, इधर एक बंच है सुनो, हां इधर एक बंच एक्चुअली, இந்த பஞ்ச் பாத்தீங்கன்னா ஓகே ஓவர் வெரைட்டி ஒரு பிரைஸ் இருக்கு, 10 ஸ்டெம் இருக்குங்களா, ஒரு ஸ்டெம் வந்து 25 யூரோ சென்ட், बहुत ही बड़ा इनका स्टॉक है भाई, ये सारा चीज़ें पूरा जो पूरा यहाँ पे पैक होता है, डिफरेंट
ये सारी चीजें हैं ये आप देखो रेड में रेड्डा இருக்கும் பட் ஆனா இது வேற வெரைட்டி இது வேற இருக்கு சோ ஓவன் டிஃபரண்ட் டிஃபரண்ட் வெரைட்டி யா तो भाई ये जो पूरा कार्यक्रम आपने देखा ये नाकुरु का सबसे बिगेस्ट रोज फार्मिंग प्रोडक्शन यूनिट है भाई। 40 डिफरेंट टाइप्स के यहाँ पे गुलाब आपको देखने को मिलेंगे जो पूरे केनिया में और बाहर भी एक्सपोर्ट होता है। काफ़ी बड़ा यूनिट है, फिर से मैं बोल रहा हूँ बिगेस्ट रोज फार्मिंग प्रोडक्शन यूनिट ये नाकुरु काउंटी केनिया कंट्री में है। ये पूरा लैंड पंजाबी कोई है जो ऑनर हैं पूरा ये फील्ड, और उनका नाम मैं अभी आपको बताता हूँ मिस्टर सिंह करके, और उनकी टीम के साथ उनके दोस्तों के साथ जो तमिल भाई लोग हैं उनके साथ हम लोग घूम रहे हैं और ये पूरी चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं। तो ये भाई बहुत ही अच्छा है, पूरी कैसे प्रोसेसिंग होती है, एक एक सिंपल एक एक स्टेप कैसे पूरा काम किया जाता है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर पूरी डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट में यूनिट यहाँ पर लगा हुआ है। Thank you.